नमस्ते, सत श्री अकाल, केम छो, कसं काय, वॉडकम, वेलकम बैक टू आरटी एजुटेक यूट्यूब चैनल। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए, बेल के नोटिफिकेशन को ऑल कीजिए, क्योंकि हमारी सबसे पहले आने वाली नोटिफिकेशन आपको जल्दी ही पहुँचते रहे। आपने हमारे चैनल पर आपको नए नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो जैसे कि लेटेस्ट जॉब वैकेंसी, काउंसलिंग प्रोसेस, फॉर्म फिलिंग प्रोसेस, एडमिट कार्ड, रिजल्ट डेट, सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहती है। और आपको जॉब वैकेंसी और सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो अलग से ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारी प्लेलिस्ट में हमने अलग से कॉलम बनाई है। आपको सिर्फ प्लेलिस्ट में क्लिक करना है और सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो, टॉप कॉलेजेस, काउंसलिंग प्रोसेस, लेटेस्ट जॉब वैकेंसी वीडियो आप देख सकते हो डायरेक्ट। ठीक है, हम हमारे चैनल पर नई नई जॉब वैकेंसी डालते रहते हैं और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए प्लीज़ हमारे सपोर्ट कीजिए, प्यार कीजिए और देखते रहिए आरटी एजुटेक यूट्यूब चैनल। थैंक यू। एडिशन बात करके टीएस एमसीटी 2022 पोस्टपोन ड्यू टू द हैवी रेन, न्यू डेट फॉर एग्रीकल्चर मेडिकल सून। सारी इन्फॉर्मेशन देंगे, चलो शुरू करते हैं। तेलंगाना स्टेट इंजीनियरिंग एग्रीकल्चर एंड मेडिकल कॉमन यूनिवर्सिटी टेस्ट टीएस एमसीटी 2022 has been the postponed today on July 30, 2022 by Telangana State Council of Higher Education's THSC. Local media report mentioned that due to the heavy rain in Telangana, this TS EMCT 22 exam for agriculture and medical streams has been the postponed. More details are also available on the official website. The TSMCT postponed announcement has been made today by the TSHE as heavy rainfall continued to less the state. As per the schedule, the TSMCT agriculture and medical streams had to start from July tomorrow, July 14, 2022 and on July 15, 2022. ठीक है. However, in this view, the increased rainfall and the higher alert, EMCT 22 postponed news has surfaced. Till now, only the exam date for the EMCT has been postponed and not for the engineering streams. As per the local media, since there is no update on the latter, it is being understood the engineering EMCT exam will held on July 18 to 20. ठीक है, सर से 5 सबस्क्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर